रैंडम फैक्ट की बारिश के लिए रेडी हो जाओ। फैक्ट नंबर 3, आपने नॉर्मली डीएसएलआर को तो देखा ही होगा, पर आपने कभी भी ये नहीं देखा होगा कि एक डीएसएलआर बनाने के लिए क्या क्या मैकेनिज्म लगता है। तो ये देखो, यहाँ पर एक डीएसएलआर को पूरा सेपरेट करके रखा हुआ है। यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि एक डीएसएलआर का जो कैमरा है उसके पीछे इतना सारा पार्ट एक साथ वर्क करता है। फैक्ट नंबर 2, फ्यूरेटवेंचुरा में एक बीच है जिसे पॉपकॉर्न बीच भी कहा जाता है, क्योंकि इस बीच पे पड़े हुए पत्थरों का शेप काफी हद तक पॉपकॉर्न से मेल खाता है। फैक्ट नंबर 1, ह्यूमन साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग लड़के सबसे ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हैं। उनके लिए माँ के सामने हजारों खूबसूरत लड़कियां भी बेकार है। और अब ये बात कितनी सच है ये आप मुझे कमेंट में बताओ। मैं तो इसको 10 आउट ऑफ 10 दूंगा।